Chapter 11 English text. The Burglar's Alarm. The Burglar's Alarm. Burglars मतलब कौन होता है? जो चोर होते हैं, उसकी जो अलार्मिंग होती है। इसको चैप्टर्स को पढ़ने से पहले हम लोग देखेंगे अबाउट रिलेशन में क्या लिखा है। दिस स्टोरी हैज बीन borrowed from the popular short stories written by the Mark Twain. We have raised and adapted it to the make it suitable for your needs and level. ये जो स्टोरी है वो मार्क ट्वेन के बुक से निकाली गई छोटी सी स्टोरी है। लेट्स स्टार्ट। द कन्वर्सेशन drifted smoothly and pleasantly along from wither or to crops, from crops to literature, from literature to scandal, and from scandal to religion. They took a random jump and landed on the subject of burglars alarm. Now see, ये कन्वर्सेशन बहुत ही शिफ्ट किया गया है बहुत ही स्मूथली, यानी कि सही तरीके से और प्रेजेंटली शांतिपूर्वक। जो वेदर टू क्रॉप्स है, जैसे कि क्रॉप से लिटरेचर में गया है, लिटरेचर से स्कैंडल में गया है, स्कैंडल से फिर रिलीजन जो हम फॉलो करते हैं उसमें गया है। एक रैंडम जंप इसने लिया है स्टोरी में, और फिर एक सब्जेक्ट जैसे कि बगलर अलार्म, यानी कि जो चोर होते हैं उसके जो अलार्मिंग कक होती है उसके बारे में यहाँ पे दिया है। कैसे एक चोर अनजान शख्स पे घर में घुस के उसके सारे सिल्वर्स वगैरह चोरी करके ले जाता है। नाउ सी क्या आगे क्या हो रहा है हम लोग पढ़ेंगे। एंड नाउ फॉर द फर्स्ट टाइम मिस्टर एमसी विलियन शोड फीलिंग, और कब पहली बार इन्होंने अपनी जो फील इन्होंने जो किया है वो इन्होंने अपनी स्टोरी में दिखाया है। Whenever I perceived this sign on the man's face, I comprehended it and lapsed into silence. जब भी मैं ये सुनता हूँ अलार्म क्लॉक, तो मैं बहुत ही साइलेंट हो जाता हूँ। एंड गिव हिम एन अपॉर्चुनिटी टू अपलोड हिज हर्ट, और अपॉर्चुनिटी देता हूँ। अपॉर्चुनिटी मतलब क्या होती है? जो चांस मिलते हैं, अपॉर्चुनिटी देता हूँ कि अपने जो हर्ट को वो सही कर सके। जो कमजोरी हो जाती है ऐसे फीलिंग से कि कोई चोर कुछ चोरी करके ले गया ऐसे, तो वो अपने हार्ट को क्या है मजबूत कर ले। सेड एंड ही विथ बट इट इल अनकंट्रोल इमोशन। इल अनकंट्रोल इमोशन मतलब जो खुद पे जो बीती गई है वो कंट्रोल नहीं कर पा रहे थे। आई डू नॉट गो वन सिंगल cent on burglar's alarm, Mr. Toy, not a single cent. I will tell you why. When we were finishing our house, we found we had a little cash left over. I wanted a dog, but Mr. Mamsil said, let's have a burglar alarm. वो क्या चाहते थे? एक डॉग को पालना चाहते थे, लेकिन मिस्टर एमसेल ने बोला कि उससे अच्छा क्या है बगलर्स अलार्म, यानी कि अलार्म लगा ले जिससे हमें पता चल जाए कि अगर कोई आता है कुछ गलत होता है तो हमें पता चल जाए। आई विल एक्सप्लेन दैट व्हेनेवर आई वांट। एमसेल ने बोला कि उससे